ऊपर में देखो एक प्लेयर है एंड वेट ये पोर्टल का यूज करके गया ऊपर। ये ओ यहीं पे भाई 134 का हेडशॉट, क्या ही मारे। वेट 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 सिर्फ ड्रॉप लूट रहा है ये देखो। ऑलराइट गाइस वी आर हियर एंड एक को वन टैप ब्लैक एडम क्या नाम था उसका एंड दूसरे को भी हेडशॉट। लेट्स गो ये लोग 3 प्लेयर है, बाकी इसका फोर्थ प्लेयर रिवाइव कर देंगे ये लोग को, बट ये तीनों को तो वापस से नॉक एंड हेडशॉट। भाई क्या ही मारे दोनों नॉक। चलो वेट उसका फोर्थ प्लेयर भी आ गया ये वन है बाहर, वो बोल रहा होगा तीनों को मार दिया मेरे को ही मारो भाई सब हेडशॉट मरा नहीं। ग्लिच ओ दिमित्री है ब्रो एंड सोनिया, पता नहीं कब खत्म होगा पर पूरे